अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद कर रहे हैं तुम सारे ठीक ठाक हो। पापड़ गल्ला मंडी का हाल खाने बारिश के बाद। बारिश में रुके 3-4 दिन हो गए। 3-4 दिन पहले बारिश आई। हाल देखो ठीक है। आ निज़ाम है साड़ी पापड़ गल्ला मंडी का। तो मरिया आज देखा साफ सुथरा पंजाब है। ये साफ सुथरा इतने कम से कम 25-30 हज़ार मजदूर काम करता है। 25-30 हज़ार मजदूर क्या हाल है ठीक है। तो बंदा दूजी साइड तो लग नहीं सकता। तो गल्लां जिन्नियां मर्जी सुन लो साडे हुकूमत को ठीक है। दोनों अगह चल के विखाने हैं ठीक है। आज दूसरे रोड वाले दोनों विखा रहे हैं ना। अगे चलते विखाने अगे भी बड़े कारनामे हैं। इतने बंदे की फसल महफूज नहीं है। वेखो बाई व्हीलर के थले आ कंटेनर के थले ये इतने निज़ाम ही वेख नाल चावल आए थे। आ चेक करो इस कंटेनर थले भी सारा पानी दे पानी। अंजे थले भी हमें ग्राम अच्छा हाँ निज़ाम है साड़ी गल्ला मंडी का ठीक है। तो ये इतने फसल भी तबाह होती है ठीक है खराब होती है। दूसरा ट्रैफिक जी भी जाम होती है। बंदा को लगे या को स्कूटर ला के थोड़े कपड़े खराब जो मजदूर काम करते हैं। मच्छर पैदा होता मलेरिया टाइफाइड जो सारा कोई बीमारियां इतने पैदा होंगे वो किधरों नहीं पैदा होंगे। बंदे बीमार हो जाते मजदूर। 4 तो 5 बार इन्होंने एहतजाज भी किया कि साड़ी गल्ला मंडी का कुछ सोचा जाए। इनकी जी निकासी है उनका कुछ ना कुछ किया जाए लेकिन कुछ भी नहीं बनया। कुछ भी नहीं बनया। आ कंटेनर मकई जा रही है बाहर। आ भी कंटेनर आया खड़ा है। इन्होंने मकई डायरेक्ट बाहर जाती है ठीक है। आप पार्क तक गल्ला मंडी का हाल नहीं।